एक शेर पेड़ के नीचे सो रहा था। एक चूहा उसके पेट पर कूद रहा था। शेर ने चूहे को पकड़ लिया। चूहे ने शेर से माफी मांगी और वादा किया कि वो एक दिन उसकी मदद करेगा। कुछ दिन बाद जंगल में एक शिकारी ने शेर को पिंजरे में कैद कर लिया। चूहे ने चुपके से शिकारी की जेब से चाबियां निकाली और पिंजरा खोल दिया। शेर आजाद हो गया। शेर ने चूहे का धन्यवाद किया। दोनों में गहरी दोस्ती हो गई। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।